अबे कौन आ गया? हाँ जी। अरे मैनू कहूं था भैया, मकान बड़े जोर का लग रहा है तुम्हारा। यो कितने रुपए लग गए? अरे ताऊ 25 लाख लग गए। अरे यार 25 का तो ना लग रहा यो, 10 मन निमट क्या होगा काम। अरे ताऊ 10 का तो सीमेंट बजरी ईट आ गई। अबे जा, इसमें लग गई ईट इतनी, तेरी तो छत भी मुझे ऐसी लग रही है अभी गिरने वाली। और देखो इंटीरियर में तो कुछ भी ना, फरस बिछ रहा। लग गए तेरे 25 लाख। झूठ बोल लो तुम। तो हमें क्या बता रहे, तुमने कितने मकान बना लिए? बाप का प्लाट बेच का तो कोई बना लेगा, ये तो तेरी छत में भी सिला नान लगी। मिस्त्री को चमूतिया पकड़